हमारा आज का मॉड्यूल है जिसका नाम हमारा कौन सा है, प्रिसाइजन ग्राइंडर्स। अब बढ़ते हैं हमारे क्वेश्चंस पर। पहला क्वेश्चन हमारा कौन सा है, पहला क्वेश्चन है हमारा विच डिवाइस इज यूज टू कंट्रोल द टेबल रेसिप्रोकेशन इन सिलेंड्रिकल ग्राइंडर्स। करेक्ट ऑप्शन रिवर्सिंग डॉग्स। नेक्स्ट क्वेश्चन व्हाट इज द पार्ट मार्क एज एक्स। करेक्ट ऑप्शन टेबल। अब देख लेते हैं ये टेबल एक्स जो दिख रहा है उसका कहाँ पर है, तो ये हमारा एक्स जो पार्ट दिख रहा है उसका नाम कौन सा है, हमारा टेबल इसका नाम है। अब बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है कौन सा, व्हाट इज़ द नेम ऑफ ग्राइंडिंग मशीन। करेक्ट ऑप्शन यूनिवर्सल सिलेंड्रिकल ग्राइंडर इसका करेक्ट ऑप्शन था। यूनिवर्सल सिलेंड्रिकल ग्राइंडर इसका नाम है। बिल्कुल भी इसका क्लियर वाला ये डायग्राम है। अब बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा कौन सा है, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा which grinding machine has a regulating wheel and workpiece is supported by work rest. Correct option centerless grinder. Next question, which part in the centerless grinder rotate the job and provide the depth of cut. Correct option regulating wheel. Next question, what is the name of surface grinder. Correct option vertical spindle reciprocating wheel, reciprocating table इसका करेक्ट ऑप्शन है। अब देख लेते हैं थोड़ा डायग्राम, तो ये हमारा इसका क्लियर वाला डायग्राम है, कोई भी कन्फ्यूजन वाली बात नहीं है। बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन पर। आज का नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा कौन सा है, विच टाइप ऑफ सरफेस ग्राइंडिंग मशीन इज यूज टू ग्राइंड कॉनकेव सरफेसेस। करेक्ट ऑप्शन हॉरिजॉन्टल स्पिंडल रोटेटरी टेबल। नेक्स्ट क्वेश्चन, विच सरफेस ग्राइंडिंग मशीन इज यूज्ड इन प्रोडक्शन शॉप। करेक्ट ऑप्शन वर्टिकल स्पिंडल रेसिप्रोकेटिंग टेबल। नेक्स्ट क्वेश्चन, which surface grinding machine is used for faster stock removal. Next correct option vertical spindle reciprocating table. Next question, what is the name of grinding machine. Correct option centerless grinder. ये जो ग्राइंडर मशीन है, ग्राइंडिंग मशीन, इसका नाम कौन सा है, हमारा सेंटरलेस ग्राइंडिंग मशीन इसका नाम है। अब बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा कौन सा है, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा which grinding machine is used to perform variety of grinding operations external and internal. Correct option universal grinder. Next question, which grinding machine wheel head table and headstock can be swiveled. Correct option universal grinder. Next question, which grinding machine headstock is swiveled. Universal grinder. Correct, इसका करेक्ट ऑप्शन swivel to desired angle. Correct option universal grinder इसका करेक्ट ऑप्शन था। नेक्स्ट क्वेश्चन, which precaution is followed while working in grinding machines. Correct option do not start the machine unless all machine guards are correctly fitted. Next question, why the precision grinding machines are fitted with guards. Correct option to protect the operator for injury. Next question, how the accidents can be prevented while doing the work in machines. Correct option read the manual, gain clear understanding and doing the work इसका करेक्ट ऑप्शन था। नेक्स्ट क्वेश्चन,